हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम सीखेंगे कि T430 में हार्ड डिस्क कैसे चेंज करते हैं। इसमें जो हार्ड डिस्क का बे होता है वो बिल्कुल USB के नीचे होता है। तो आप देख सकते हैं ये लेफ़्ट साइड में USB जो होता है उसी के नीचे रहता है। अभी मैं देख लेता हूँ ये ऑन तो नहीं है, ये ऑन नहीं है, तो मैं इसकी बैटरी निकाल दूँगा। ये बैटरी मैंने निकाल दिया। अब चलिए इसे अनस्क्रू करते हैं। इसमें एक ही स्क्रू होता है, बस एक स्क्रू को हटाना है और आप हार्ड डिस्क को एक्सेस कर सकते हैं। ये खुल गया हार्ड डिस्क का ढक्कन, द कैप। इसी के नीचे हार्ड डिस्क है। हार्ड डिस्क में एक पेपर या प्लास्टिक का फ्लिप लगा हुआ है जो मैंने लगा के रखा है ताकि हार्ड डिस्क को निकालने में आसानी हो। जो यूजुअली हार्ड डिस्क में नहीं लगा रहता है तो हमें कस्टम तरीके से लगा के रखना पड़ता है। तो मैंने इसमें, ये तो मेरा SSD लगा हुआ था 128 GB का। अब इसमें मैं 500 GB का हार्ड ड्राइव लगा रहा हूँ जिसमें लिनक्स लोड है, लिनक्स और विंडो दोनों ही है। तो मैं इसे दूसरे लैपटॉप से निकाला था, अब मैं इसमें लगाऊंगा। देखता हूँ ये थोड़ा सा मोटाई में ज़्यादा है और लगाते वक्त ध्यान रखें कि ये USB की तरफ ऊपर का साइड होगा। तो लगने में थोड़ा टाइट भी है, थोड़ा सा इसमें मेहनत लगेगा क्योंकि ये SSD जो है वो काफ़ी पतला था तो वो आसानी से चला गया था अंदर। ये थोड़ा सा इसके जो नट हैं वो ऊपर तक निकले हुए हैं तो अंदर जाने में थोड़ा सा परेशानी कर रहा है। तो नो वरीज, ये ऐसे भी लग तो जाएगा ही। ये लग गया। इसके अंदर में जो जैक है उसमें वो अच्छे से सेट हो जाना चाहिए। ये अच्छे से सेट हो गया। इसमें भी मैंने प्लास्टिक का एक फ्लिप लगा के रखा है ताकि हार्ड डिस्क को निकालने में कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि हार्ड डिस्क एक बार अंदर चला जाने के बाद पकड़ने का कोई ऑप्शन नहीं रहता है। इसलिए फ्लिप मैंने लगा के रखा है टेप के थ्रू। इसे मैं अंदर उसी में नीचे की ओर मोड़ के रख दूँगा। नीचे गैप रहता है दो नट के बीच, तो वहाँ आसानी से फ्लिप चला जाता है। अब इसे मैं फिर से इसका कैप लगा दूंगा। बस इतना ही करना है। इसमें हार्ड डिस्क लगाने या निकालने के लिए पूरा सिस्टम खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, पूरा बैक कवर खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसमें एक छोटा सा ये कैप है, इसे हटाकर आप लगा सकते हैं। इसलिए T430 काफ़ी असेंबल और डिसअसेंबल करने के लिए बहुत सही है। अपग्रेडेशन के लिए बहुत अच्छा है। आप कभी भी इसमें रैम चेंज कर सकते हैं, हार्ड डिस्क चेंज कर सकते हैं, ऑन द गो आप बैटरी लगा सकते हैं और चेंज कर सकते हैं। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं, इसलिए मुझे ये लैपटॉप ज़्यादा पसंद था। इसे मैंने खोज के निकाला था। जनरली ये जल्दी मिलता नहीं है मार्केट में। चलिए स्टार्ट करके देखते हैं ये काम कर रहा है या नहीं। या ये बूट तो हो गया। अब थिंकपैड का लोगो देख सकते हैं, ये आ गया मेरा बूट मेनू। इसमें सबसे ऊपर में उबुंटू का है और नीचे विंडोज़ का है। ये तो अभी मेमोरी टेस्ट हुआ है, मेमोरी टेस्ट कंप्लीट हो गया। चलिए फिर से बूट हो जाएगा ये। और ये आ गया। ये मैं विंडो में बूट कर रहा हूँ। ये विंडो का लोगो आप देख सकते हैं। मतलब हार्ड डिस्क अच्छे से लग गया है, हार्ड डिस्क लगने में कोई इश्यू नहीं है, कनेक्शन सही है। ये विंडोज़ ऑन हो गया। चलिए, थैंक यू वेरी मच दोस्तों। आप भी अपने कंप्यूटर में, यदि आपके पास ये है तो कर सकते हैं। थैंक यू।